ये देखें, ये मेरी डक्स यहाँ पर हैं, ठीक है, छुपी बैठी हैं। मैं इनको कब से कह रही हूँ अपनी फ्रूट चाट खा लो, फ्रूट चाट खा लो, लेकिन नहीं, इन्होंने तो छुप के बैठना है। खाती पीती है नहीं है, तंग करती हैं। इनको सिर्फ फीड चाहिए, फीड दे दो, 1 किलो डाल दो और खा लेंगे। चलो जाओ, जाके खा के आओ। अभी फिर आप लोगों को स्विमिंग पूल में मैं डालती हूँ। चलो जाओ, खाना खाओ। जैसे ही नहा कर निकलती हूँ उस टाइम बड़ी भूख लगी होती है, फिर खाने बैठ जाती हैं। चलो खा लो। लो, इनके काम देखो, अब भागने लगी हैं। मैं इन्हें कह रही हूँ खा लो और ये भाग रही हैं। चलो स्विमिंग पूल में डाल देते हैं इनको फिर। चलो आओ स्विमिंग पूल में, फिर आप नीचे आओ और स्विमिंग पूल में डालो। जाओ अंदर। गाइस, इनके काम देखो जी, ना खा रही हैं और ना स्विमिंग पूल में जा रही हैं। पता नहीं ये क्या चाहती हैं, मुझे तो समझ नहीं आ रही है। तो इन्होंने तो मुझे बड़ा तंग कर दिया। तो गाइस, आप लोग ऐसा करो, मेरी वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है गाइस।